Good morning, everyone. How are you all? It's a cloudy sky today. Happy, a very happy Bhai Dooj. Bangla bole Bhai Phota ajke. Amar dadara to shob Bengali, keu baire, keu bideshe, keu Jamshedpure. So everybody, somosto dadader pranam ar amar choto choto bhai dero onek onek sneho, onek onek mon theke good wishes. Tai na? আর আমার কদম কালকে কি সুন্দর গন্ধ ছাড়ছিল গো কদম ফুলের গাছ থেকে। এ দেখো আমার কদম ফুলের গাছ ভরে ফুল এসছে, আমার নয় আমাদের। তো এই হচ্ছে ব্যাপার। আর এখানে ও এখনো পটকা ফুটছে গো। এই দেখো এখানে সুন্দর গোলাপ হয়েছে, কালকেই দেখিয়েছিলাম। তো আজকে ইটস আ কোয়াইট ডে টুডে, হয় না? একটু এরপরে রান্নাবান্নার দিকে হয়তো যাবো। আর ব্যাস এই ঘাস ফুল, এই আমার ছোট্ট বাগান, এই আমার কিছু কিছু গাছ, এই আমার জগৎ, ছোট্ট ফাট্ট জগৎ আমার। কি করবো বলো, বাড়ির থেকে এত দূরে, বাড়ির কথা মনে পড়লেও মানে হয় না, কাজের জন্য তো থাকতেই হবে সবাইকে। তো এই হচ্ছে ব্যাপার। চলো আমি এখন ভেতরে যাই। হ্যাঁ, আসলে কি হয় জানো তো, যখন ফটো দেখি সবাই মানে হয় না, দাদারা অন্য দিদিরা সব ভাই ফোটা দিচ্ছে, সবকিছু দেখি, তখন হয় না একটা ভেতরে একটা হয়, ভেতরে একটা সে আমাদের বাংলায় বলে মনের ভেতর একটা উথাল পাথাল তৈরি হয়। উথাল পাথাল ইজ বেসিক্যালি ইট ইজ লাইক ওয়েভ ইন দ্য ওয়েভ অফ ইমোশনস ইন দ্য ওশন অফ ইউর মাইন্ড, ওয়ের ইউ রিমেম্বার ইউর ওন পিপল ওয়েন ইউ আর ফার অ্যাওয়ে ফ্রম হোম। সো ভাই দুজ ইজ আ সেরিমনি ওয়ের you know the sister prays for the brothers you know raksha, and this is celebrated all over India. Other than Raksha Bandhan, this is another day celebrated in India. So, and Bengal mein it is known as Bhai Phota. So that tremendous emotions which you have spent with your brothers, sisters, bhaiya, bhabi, everybody, Bhai Phota, how you used to celebrate together. So that you remember a lot, and those emotions, you know, that come in your mind. So ma upar se wo crow wo kar rahe. So those emotions do come in your mind and you remember them. So it's a quiet day. Aram se rehte hain, thoda khana wana banate hain, ghar mein kuch kuch kaam hota hai, karna hai, bas yehi hai. Sabke bolte hain na, sabko yaad karke hi din beet jayega. Chalo andar jaake kuch kaam kar le. आज मैं ना किचन में जल्दी आ गई, तो सिंपल दाल रखी हूँ उबालने के लिए, मसूर के दाल, मेरे को उबल रहा है। और एक चीज मैं बना रही हूँ, टिपिकल बंगाली टाइप ऑफ मेकिंग दाल की पकौड़ा। ये दाल मैं भीगने दी हूँ, इसको मैं थोड़ी देर बाद मिक्सी कर लूंगी, ठीक है? उसके बाद उसमें कलौंजी, थोड़ी सी सूखा मिर्च और कुछ नहीं डालूंगी, फिर उसको फेंट लूंगी, फेंट के छोटे छोटे पकौड़े बनाऊंगी। तो अभी इसको भिगोने दी हूँ, उधर चावल बैठ गया है, तो ऐसा है। हमार दाल रानना हो गया है, कलौंजी और सूखा मिर्च और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च, यही तड़का देके बनाते हैं। बहुत अच्छा खुशबू आया क्योंकि धनिया पत्ता दे दिए ना ऊपर से। तो देखो और क्या क्या बना। इतनी देर में ये दाल थोड़ा सा वो हो गया था, सोख हो गया था, तो मैं दाल को मिक्सी कर ली हूँ। वो दिखाई नहीं, हाँ, सूखा दो लाल मिर्च डाली हूँ और ऊपर से कलौंजी डाली हूँ, कलौंजी। अब इसको ना फेटूंगी, फेट के फिर इसके पकौड़े बनाऊंगी, ठीक है? तो चलो शुरू हो जाते हैं। तो ये मेरा तेल बैठ गया, प्लीज मेरी कढ़ाई के किनारे को नजरअंदाज करना, थोड़ा सा डक डक है, चलेगा? क्या करूं, जैसे हो सकता है वैसे बनाती हूँ। अब ना पकौड़े बनेगा, तेल पहले अच्छी तरह गर्म हो जाए फिर पकौड़े, ठीक है? तो हम लोग अभी एक छोड़ के देखते हैं, ठीक है? हो रहा है, तो पकौड़े डालते जा, दे टपाटप बनाते जा। छोटे छोटे बनाओगे तो जल्दी बनेगा, ठीक है? मैं ये देखो, ये फटाफट फटाफट बना रही है, तो बना के फिर आपको दिखाते हैं, है ना? खाना तो बनाना ही है, खाना नहीं बनाओगे तो चलेगा कैसे? लड़कियों को ना आज के जमाने में दे हैव टू बी लड़की लड़के एवरीबडी, दे हैव टू बी गुड एट एवरीथिंग। खाना भी बनाना आना चाहिए, घर के हर काम आना चाहिए,
Matlab, you should be good at studies, you should be good at office work, you should be good at work. As ladies, you should be good as wives. As husbands, you should be good at helping out your wife in the daily duties. Tabhi na chalega, akela chalta hai kya? Wife ko bhi thoda thoda help karna chahiye na. Chal, abhi main ye kar li. ठीक है, ये देखो पकौड़े फूल के ऐसे बन गए, तो इसको थोड़ा सा होने देना है। ये ना जो इसका हम लोग बंगाली में आँच बोलते हैं, आँच को मतलब गैस को कभी ऊपर कभी नीचे करके थोड़ा सा हाई लो फ्लेम में इसको करना पड़ेगा, है ना। तो एडजस्ट करके लेडीज को तो आता है वो सब चीज, खाना बनाते बनाते सब एकदम क्या कहते हैं एक्सपर्ट हो गए सब खाना बनाने में, तो इसको ऐसे बनाना है। ठीक है, ये थोड़ा कर लो। तो ये बन गए मेरे अच्छे अच्छे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल पकौड़े। अब आपको एक बात बताऊं, ये पकौड़े मैं रेजिस्ट नहीं कर पाई, इसीलिए दो तो मैं बनाते बनाते आई हैड, बिलीव मी, बहुत अच्छा बना है, बहुत टेस्टी बना है। और ये पकौड़े लाजपत नगर में जो मिलता है ना पकौड़े, साथ में मूली और धनिया की चटनी देते हैं, उससे 1-2% कम हो सकता है, चटनी वटनी नहीं है, बट दिस पकौड़ा इज लाजवाब। अगर आप चाहो तो इसमें प्याज डाल के लहसुन डाल के इसको ठीक से मतलब अगर आप चाहो तो प्याज हरी मिर्च लहसुन और डाल सकते हो, लेकिन हम लोगों को इतना प्याज हरी मिर्च लहसुन का शौक नहीं है, तो हम लोग ऐसे बना लेते हैं। ठीक है, आज त्योहार के दिन है, ये गोभी की सब्जी मैं कल बनाई थी, इतना दिखा नहीं पाई थी। गोभी की सब्जी हो गया, डाल के पकौड़े हो गए और ये डालोगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही हो जाएगा, है ना। ये है आज के हमारा खाने का मेन्यू, तो सब घर पे है, वी विल हैव ऑल ऑफ अस लंच टुगेदर, तो ये खा लेंगे, और शाम को अगर जरूरत पड़ी तो कुछ और बना लेंगे, पनीर वनीर कुछ बना लेंगे, है ना। तो ये हो गया मेरा खाना तैयार, ऑन द टेबल लग गया था ना। सब लोग आ जाओ, लंच कर लो। चलो अभी फटाफट लंच वंच कर लेते हैं। ठीक है, लंच वंच करके ऐसे ही बैठी हूँ अभी, थोड़ा सा होता है ना दोपहर को थक जाते हैं, रोज तो टाइम मिलता नहीं है, कुछ कुछ काम होता है, आज सोचा चलो थोड़ा बैठ जाती हूँ। लंच हो गया है, और क्या बोल रही थी, ऐसे ही मिकी को थोड़ा प्यार कर रही थी, तो हाँ जो बोल रही थी ना, ड्राई फ्रूट्स जो आपको मिलता है ना इस टाइम पे दिवाली में, बहुत ड्राई फ्रूट्स देखना इकट्ठे हो जाते हैं, कभी कभार होता है ड्राई फ्रूट्स में लगता है कि इतना क्या करूं, होता है ना सरप्लस जिसको कहते हैं, तो उस टाइम पे आप क्या करोगे, थोड़ा सा टमाटर लो, 5 फोरन, बंगाली में 5 फोरन देते हैं, 5 फोरन का छौंक ना दो तो तेल में थोड़ा सा ये दो, सरसों और सौंफ का छौंक दो, और जीरा भी दे सकते हो, 2-3 चीजें मिलाकर, थोड़ा सा ज्यादा नहीं। फिर उसमें सूखा मिर्च डालो, आपके पास जो सूखी खजूर है या काजू है, किशमिश है, आजकल तो बेरीज भी दे रहे हैं, तो वो सब थोड़ा थोड़ा डाल दो। आम शक दो, आम का जो सूखा आम है ना, उसको जो वो बनाते पतले पतले, हमारे बंगाली में आम शक तो बोलते हैं, यहाँ पे क्या बोलते हैं पता नहीं, वो पेपर के तरह पतले पतले स्ट्रिप्स के तरह, वो डालो। फिर टमाटर डालो, थोड़ा चीनी डालो, थोड़ा कश्मीरी मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल, हल्का सा पानी देके उसको अच्छी तरह बनाते जाओ, ढक दो फिर बनाते जाओ। जब वो बन जाएगा ना लास्ट में, वो थोड़ा सा स्टिकी स्टिकी जैसे जेली जैसे बन जाएगा, वो बना के फिर चटनी बना के रख दो, और थोड़ा थोड़ा यू कैन प्रिजर्व इट, आराम से बाद में ठंडा हो जाए तो फ्रिज में डाल देना, और वो आप रोज कुछ ना कुछ खाने के साथ खा सकते हो, बहुत टेस्टी बनता है, सच में टेस्टी बनता है। और नमक मिर्च और मीठा, ये चीज अपने स्वाद अनुसार डालना, तो ये जो खट्टा मीठा और मिर्ची और ये सब का टेस्ट होता है ना, कुछ खट्टा कुछ मीठा कुछ मिर्ची, ये जो टेस्ट होता है ना, इसमें क्या होता है पता है, आपका जो पैलेट्स होता है ना, जो मतलब टेस्ट का जो पैलेट्स होता है उसमें चेंज आ जाता है, टेस्ट में एकदम से आपका स्वाद आ जाता है। किसी किसी को खाने का जैसे मन नहीं होता है तो उनको बोला नहीं जाता है चटनी खाओ तो खाने का इच्छा बढ़ेगा, तो वो चीज बना के रखो इस टाइम पे और खाओ।
जो लोगों का मन है उन्हीं को बोल दें, जिन लोगों का मीठा खाना मना है वो मीठा मत डालो, वो शुगर फ्री वगैरह डालो। बना सकते हो, हर हर रोज तो नहीं ना, कभी कभी बना के रख दो तो ड्राई फ्रूट्स यूज हो जाता है। तो यही है, आप थोड़ा सा रेस्ट कर लो, फिर उठ के कुछ कुछ काम करना है ना हम लोगों का, कुछ कुछ काम। चलो अभी थोड़ा रेस्ट ले लेती हूँ। बैठे बैठे सोच रही थी कल क्या क्या ली हूँ, दिखा तो दूँ आप लोगों को। मुझे ये बहुत ही पसंद आया था, दिस कॉस्टेड मी 299, शायद वैसे ही प्राइस था, 299 या तो। ये ली हूँ, ये एक छोटा सा फ्लावर वेस है, मुझे अच्छा भी लगा बहुत। ये कप ली हूँ, दिस कप आई लाइक, क्योंकि मेरे पास दो वाइट कप्स है ना, मेरे पास 5 ही कप्स है, तो मुझे लगा कि चलो मैं एक कप लेती हूँ। इट कॉस्टेड मी अराउंड, वेट अ बिट आई टेल यू, थोड़ा वो करती हूँ। दिस कॉस्टेड मी 109, 109 रुपया। एंड आई टुक वन नेल पॉलिश, सब लगाते हैं बड़े एक्वा कलर वगैरह, तो मुझे लगा कि सी आई ऑल्सो नीड टू बाई, तो एक नेल पॉलिश ली हूँ, दिस कॉस्टेड मी 75। आजकल यहाँ के ना दिल्ली में न्यू यू शॉप हैज बिकम वेरी फेमस, तो न्यू यू से ही है। बोलोगे सर व्हाइट व्हाइट लिए हो दीदी, तो क्या करूं, व्हाइट व्हाइट ही लेती हूँ इसी तरह से, अच्छे जो मुझे अच्छा लगता है। और एक चीज ली हूँ, ये ना मेरे को चाहिए था, मतलब ये मेरे कान में लगा के सुनने के लिए आई वॉन्टेड दिस ईयरफोन्स, बट ये इतना इफेक्टिव नहीं है, लेकिन आई विल नॉट रिटर्न इट बैक, बिकॉज मुझे ये एक्वा कलर और पिंक का जो कलर कॉम्बिनेशन है ये मुझे बहुत पसंद आया है, सो आई डोंट वॉन्ट टू गिव इट बैक। मैं रखी हूँ ये, मैं थोड़ा सा रख दूंगी, सजाने के लिए भी अच्छा है, तो थोड़ा मुझे लगता है चलाने के बाद हो सकता है मे बी आई कैन यूज इट प्रॉपरली। थोड़ा साउंड में ना चिर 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 करके ना, थोड़ा सा जैसे एक आवाज नहीं आता है, फटी हुई आवाज नहीं आती, ची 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 करके, जैसे देखना टेलीफोन्स में डिस्टर्बेंस आता है तो आता है उस तरह का है। चलो देखते हैं क्या करते हैं। दिस इज वेरी नाइस, आई हैव, दिस इज अ बाय, आई हैव लाइक इट बाइंग दिस, एंड बस ये कप तो एक होता है ना 5 की जगह 6 कप हो गया, तो सोचती हूँ फ्रेंड्स के साथ शेयर ही कर लूँ। तो ये है कल का मेरा थोड़ा बहुत सिंपल सिंपल शॉपिंग, है ना। ये वेस कैसा लगा बताना, मुझे तो बहुत पसंद आया ये वेस। इस तरह से ना कैंडल स्टैंड भी था, मतलब कैंडल स्टैंड वॉज लाइक दिस एंड देन यू कैन पुट अ कैंडल, लाइक इट वॉज नॉट अ हॉलो थिंग, इट वॉज क्लोज एंड यू कैन पुट अ कैंडल ऑन दैट, एंड दिस वॉज सर्कुलर काइंड ऑफ अ थिंग, तो ऐसे अच्छा लगा ली हूँ थोड़ा सा। इस बार तो दिवाली में कुछ भी नहीं लिया, सोचा था ये थोड़ा सा ले लेती हूँ, कप तो मेरे को चाहिए था, ये थोड़ा थोड़ा एक दो चीज लिया बस। ये देखो मेरे कप कलेक्शन में रखी हूँ, आप बोलोगे सारे व्हाइट व्हाइट, एक कप बड़ा इतना सही तो था मेरे पास, ज्यादा तो नहीं है ना, थोड़ा सा ही है, लेकिन अच्छा लगा ये व्हाइट वाले, तो ये रखी हूँ। इस तरह से आपने देखे थे कल पिंक और ग्रीन में और एक्वा कलर में था, तो मेरे पास है तो आई डेंट बाय इट, मुझे ये बहुत स्वीट लगा, छोटी सी बेटी लड़की है ना प्यारी सी, तो आई गॉट दिस, ये और इधर ये बस यहाँ पे लाके सजा दिया। कल इसमें कॉफी या चाय पीऊंगी इन द मॉर्निंग। जैसे मैं कल दिखाई थी ना ये क्लिप्स, ये जो है इस तरह के क्लिप्स है, अभी तो 69 में है, मैं जब ली थी 49 या ऐसा ही था, और भी लेस प्राइस का था, तो ये मैं लेके लगा दी हूँ, और ये बिलीव मी बहुत अच्छा लगता है। मैं पहले भी एक वीडियो में दिखाई थी, दिस इज तो आई गॉट फ्रॉम माई ससुराल इन बारासत, दैट इज बारासत इज ने डमदम एयरपोर्ट इन कोलकाता, तो वहां पे मैं ससुराल के पास से लाई थी ये, 100 रुपीज का अच्छा लगा था तो ये लाई थी। इसके साथ ये अच्छा लगता है, साथ में ये एक लिटिल वंस खिलौने को इधर बैठा दी, क्योंकि आजकल बहुत ऐसे ना इस तरह से सिटिंग पोजीशन में बड़े मैं देखती हूँ अच्छे अच्छे टॉयज बिकता है, तो मैंने सोचा है तो रख लेती हूँ, क्या है सुंदर सुंदर चीज रख लो ना, अच्छा लगता है, सजा दो अपना, क्या बोलते हैं, रिसाइकलिंग ऑफ थिंग्स भी हो जाएगा, घर भी सज जाएगा, और क्या बोलते हैं हिंदी में, आप उनको भी अच्छा लगेगा, तो खुद को भी अच्छा लगेगा, वो तो आई जस्ट मस्ती किया, तो खुद को अच्छा लगेगा, सजा दजा के थोड़ा सा रखो
और इसी तरह से टाइम बीत जाता है, जैसे आज पूरा दिन हम लोग खाना वाना बनाए, कुछ घर के काम किए, कुछ आपको शॉपिंग दिखाए, और अभी शाम हो गया, अभी हम लोग देखते कॉफी वॉफी पियेंगे। तो चलो आज का चैनल यहीं पे ही कंप्लीट करते हैं, ठीक है? तो कल फिर बातें करेंगे, है ना? तो लव यू ऑल माय फ्रेंड्स, बाय बाय, सी यू टुमारो अगेन, एंड प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। ओ मिस्टर फ्रॉग नीचे गिर गया था, सो वेर वे वी, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल, प्लीज लाइक माय चैनल, एंड प्लीज टू रिंग द टिंग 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 वाला बटन, है ना? चलो बाय, सी यू एवरीवन, कल फिर बातें करेंगे, है ना? कल से तो सबका काम है, हम लोगों को भी काम में बिजी हो जाना है। चलो इधर ये लगा दिए, ये है, और साथ में ये लगेगा ना, अच्छा सुंदर सुंदर, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, क्यों मैं बोलती हूँ हमेशा लवली लवली, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, नाइस नाइस, इसी तरह से सजा दी। ओ मिस्टर मेंढक, प्लीज आप थोड़ा सा जेंटलमैन की तरह बैठिए। चलो सी यू टुमारो, बाय बाय।